फिर तुम मुझे छोड़ क्यों नहीं देते? ये लो काजल, मैंने खुद ही मार लिया। तुम तो यही चाहती हो ना। चलो बेटा, अब हम इस गांव में नहीं रहेंगे। अरे ये क्या, ये टोकरी तो बिल्कुल टूट चुका है। जाने से पहले मैं अपने बच्चे के लिए एक साइकिल बना लेता हूँ। यार मैंने सोचा था अगर मैं दूसरी शादी कर लेता हूँ तो अपने बच्चे की परवरिश अच्छे से कर पाऊंगी, लेकिन यार ये लड़की तो बेहद ही घमंडी निकली। ना है इसे मेरे बच्चे की फिक्र, ना है इसे अपने पति की फिक्र। अब तो मैंने सोच लिया मैं इस गाँव में रहूंगा ही नहीं। मैं अपने बच्चे को लेकर कहीं दूर चली जाऊंगी। दोस्त ने बोला था रोज वीडियो बनाने से धीरे धीरे तुम्हारी गरीबी दूर हो जाएगी, लेकिन दोस्तों आप लोग मुझे ना लाइक करते हो ना सब्सक्राइब करते हो। मैं तो टूट चुका हूँ। प्यारे दोस्तों, अगर आप इस गरीब को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हो तो मेरा हौसला बढ़ जाएगा। अरे वाह, देखो दोस्तों, आपसे बातें करते करते ये साइकिल भी बन गया। चल मेरे बेटे, इस दुनिया में हमारा कोई नहीं है।